दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे मर्ज़ से छुटकारा दिलाने की दवा बताने जा रहे हैं जो आम तौर पर आए दिन पेश आते रहते हैं। वो है हिचकी। हिचकी आम तौर पर पानी पीने से ख़त्म हो जाती है, लेकिन अगर फिर भी हिचकी मुसलसल हो रही हो तो आप पंसारी के यहाँ से हस्बे ज़रूरत मुल्ठी ले लें और उसे छील कर, कूट कर, छान कर सुफू बना लें और किसी एयरटाइट जार में महफूज रख लें। और जब कभी हिचकी में मुब्तला हो तो हर 3 घंटे बाद 3 ग्राम यानी आधा से कुछ ज़ायद टीस्पून ताज़ा पानी के साथ मरीज़ को खिलाएं। चंद खुराकों में ही हिचकी से निजात मिल जाएगी।